इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के अध्ययन के क्रम में एनाटॉमी और फिजियोलॉजी वाले भाग एवं मटेरिया मेडिका ऑफ इलेक्ट्रोहोम्योपैथ है ना, दोनों को कंबाइंड रूप से लेकर चलने के फलस्वरूप इसमें आज हम कुछ डिजीज पर चर्चा करेंगे। तो रिस्पिरेटरी ऑर्गन से संबंधित जो डिजीज होंगे उस पर हम लोग चर्चा शुरू करेंगे, है ना। तो इसमें सबसे पहले हम आज खांसी के बारे में थोड़ा सा हम नॉलेज करते हैं कि खांसी क्या होता है ना, और फिर कितने प्रकार के होते हैं और हमारे इस पर कौन कौन से इलेक्ट्रोहोम्योपैथिक औषधियाँ कार्य करेंगी, कैसे हम ठीक करेंगे। तो आज केवल हम खांसी पर एक देख रहे हैं कि खांसी क्या होता है ना, और कितने टाइप का होता है। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं खांसी, कफ क्या है। जैसे हमारे लंग्स से अचानक आवाज़ के साथ हवा का निकलना, जिसमें हमारी श्वसन नलिका का या श्वसन नलिका में फंसा हुआ वास्ट प्रोडक्ट गंदा पदार्थ से कफ का बाहर निकलना या श्वसन नलिका में जलन को दूर करने का नाम है खांसी। हवा के रूप में, आवाज़ के रूप में निकलता है ना, और वो श्वसन नलिका में फंसे हुए वास्ट प्रोडक्ट को बाहर निकाल देता है, जिसमें एक आवाज़ भी होती है। खांसी के नाम से हम लोग उसको जानेंगे, है ना। और यह एक प्राकृतिक प्रक्रिया है, नेचुरल, है ना। हमारे ब्रेन से इसका कंट्रोलिंग होता है। कैसे? इस पूरी प्रक्रिया में हमारा नर्वस सिस्टम, लंग्स और एपिग्लोटिस, इसके अलावा आपका डायफ्राम, सभी ऑर्गन की मुख्य भूमिका होती है खांसी को लाने में। खांसी को हमारे रेस्पिरेटरी ऑर्गन के वास्ट प्रोडक्ट को बाहर निकालने के लिए इन सभी ऑर्गन का आपको मुख्य भूमिका होती है। जब आपका नर्वस सिस्टम जो है, जबकि आपके गले में कोई चीज़ अटका है, फंसा हुआ है, कफ है, तो हमारी ब्रेन जो है इसको एक्टिवेट करती है, सूचना देती है, और डायफ्राम और लंग्स मिलकर उसको बाहर निकालने का काम करते हैं। तो खांसी कितने प्रकार का होता है? सबसे पहले हम देखते हैं एक्यूट खांसी। तो एक्यूट में अभी तुरंत खांसी हुई और अचानक हुई, या कभी कभी आपको ये 1 सप्ताह से लेकर आपको 3 सप्ताह तक, 2 सप्ताह 3 सप्ताह तक हमको परेशान करता है खांसी, एक्यूट खांसी। और दूसरा नंबर होता है इसका सब एक्यूट। तो सब एक्यूट खांसी जो है 3 से 8 सप्ताह तक बनी रह सकती है, उतना दिन तक हमको तंग कर सकता है। उसके अलावा आप क्रोनिक कफ देखिए। क्रोनिक कफ में होता है क्या, ये 8 सप्ताह से आपको अधिक बनी रह सकती है, महीनों महीनों आपको रहती है क्रोनिक कफ। इसी में आता है ड्राई कफ, सूखा खांसी। जब हम खांसते हैं तो उसमें कोई कफ नहीं निकलता या थूक भी नहीं निकलता, एकदम बिल्कुल सूखा रहता है, सांस लेने में ज़्यादा कष्ट होता है। उसके बाद है प्रोडक्टिव कफ, या इसको वेट कफ भी कहें, गीली खांसी भी कह सकते हैं, जिसमें हमको खांसने के समय आपको कफ बार बार निकलता है, आसानी से निकल जाता है ना। इसके अलावा आपको हुपिंग कफ या काली खांसी या कुकुर खांसी भी इसको हम कह सकते हैं, है ना। इस प्रकार की खांसी में एक विशेष तरह की आवाज़, जैसे कुत्ते की आवाज़ की जैसे आपको निकलता है। ज़्यादातर यह छोटे बच्चों में आपको देखने को मिलता है। 3 साल से लेकर 5 साल, 6 साल, 7 साल तक के बच्चों में आपको हुपिंग कफ आपको देखने को मिलता है। ये हुआ कुछ खांसी के प्रकार। कभी कभी स्पेशली देखिएगा नाइट कफ, केवल रात में ही खांसी होती है। दिन में आप घूम फिर रहे हैं
टहल रहे हैं, कोई कर रहे हैं, कुछ नहीं होती, खांसी नहीं आती है। लेकिन रात में खाना खाने के बाद किसी को, या आपको किसी को मॉर्निंग में खांसी आती है, किसी किसी को आपको ऑल समय हमेशा खांसी बनी रहती है ना। जैसे मानते हैं सुबह उठा तब खांसी, दोपहर में भी खांसी, रात में भी खांसी। ये क्रोनिक डिजीज का एक बहुत बड़ा या कोई भयंकर डिजीज का एक सिम्टम हो सकता है खांसी, है ना। तो हम अगले दिन इसी चैनल के माध्यम से, जिस चैनल पर हम आपको बता रहे हैं, डॉक्टर राजीव नयन के नाम से यूट्यूब पर मेरा चैनल चलता है, केवल इलेक्ट्रो होम्योपैथ, है ना। केवल इलेक्ट्रो होम्योपैथ मेरा बड़ा सा बैनर आपको लगा होगा, आप देखिएगा, है ना। और उस पर केवल इलेक्ट्रो होम्योपैथ लिखा होगा, है ना। तो इलेक्ट्रो होम्योपैथ से ही रिलेटेड हम यहाँ कोई लेक्चर देते हैं, बताते हैं, समझाते हैं। मेरा अपना एक इंस्टीट्यूट चलता है ना। और इंस्टीट्यूट में जो बच्चे हमारे यहाँ पढ़ते हैं उन लोगों को मैं संध्या 7 बजे से लेकर और 8:30 तक ऑन लाइव रहते हैं, उनको इलेक्ट्रो होम्योपैथ से रिलेटेड ही हम पढ़ाते हैं। तो अगले वीडियो में हम आपको ड्राई कफ, वेट कफ, हुपिंग कफ, है ना, और फिर आपको मतलब ये अन्य तरह का और खांसी जो है उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे, है ना। और उस पर कौन कौन सी इलेक्ट्रो होम्योपैथिक औषधियाँ हम प्रयोग करेंगे, कौन सा इंजेक्शन देंगे, कौन सा इलेक्ट्रो होम्योपैथिक एक्सटर्नल मेडिसिन का प्रयोग करेंगे कफ को ठीक करने के लिए। इंतज़ार कीजिए अगले वीडियो का।